बसमिल्लर हिस्टोरिकल वर्ल्ड टी वी यूट्यूब चैनल के मज़ज़ ख़ ख़वान हजरा अलकुम आपसे इतमास है कि वीडियो शुरू होने से पहले दुरुज शरीफ पढ़ लें आज की इस वीडियो में मैं आपको नमाज की अहमियत से आगाह करूँगा और दस ऐसी अदीस आपकी खिदमत में बयान करूँगा जिससे नमाज की अहमियत भरपूर ज़ाहिर होती है आप सल अल्लाह ने फ़रमाया फजर और इशा की नमाज का जर जिसने इशा की नमाज़ बाजमात अदा की गोया उसने निसफरात क़याम किया और जिसने फजर की नमाज भी बाजमात अदा की गोया उसने पूरी रात क़याम किया एक और जगह फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है नमाज़ फ़जर बाजमात अदा करना रात भर कयाम करने से अफजल है और नमाज इशा, बाजमात आधी रात के क़याम से अफजल है हजूर अक्रम सल्ह वसम ने फरमाया अगर जमात की नमाज छोड़ने वाले को ये मालूम हो जाए कि जमात में शामिल होने वाले को कितनी फजीलत मिलती है तो वह ज़रूर चल कर आए खवा उसे घुटनों के भल भी आना पड़े हज़रत अबू हुर रज़ील्ल् तहु से रवायत है कि रसूल सल्ला वसम ने फ़रमाया कसम है उसकी जिसके कब्ज़ कुदरत में मेरी जान मैंने इरादा किया कि किसी खादम को लकड़ियाँ जमा करने का हुक्म दूँ जब लकड़ियाँ जमा हो जाएँ तो नमाज़ के लिए आज़ान कहने का हुक्म दूँ जब आज़ान हो जाए तो लोगों को नमाज़ पढ़ाने के लिए किसी शख़्स को मामूर करूँ फिर उन लोगों की तरफ जाऊँ जो बग़ैर किसी उज़र के नमाज़ के लिए जमात में नहीं आते उनके घरों को आग लगा दूँ एक और जगह रवायत है हज़रत अबू ज़र रज़ील तन फरमाते हैं कि एक दफ़ा हजूर अक्रम सल्ला वल् सर्दी के मौसम में बाहर तशरीफ़ लाए और पत्ते दरख्तों पर से गिर रहे थे आप सल अल्लाह वल्लम ने एक दरख्त की टहनी हाथ में ली तो उसके पत्ते और भी गिरने लगे आप फ़रमाया अबू ज़र मुसलमान बंदा जब इखलास से अल्लाह के लिए नमाज पढ़ता है तो उसके गुना ऐसे ही गिरते हैं जैसे ये पत्ते दरख्त से गिर रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया नमाज़ फ़जर के दो रक़ात पढ़ना दुनिया और जो कुछ दुनिया में है उन तमाम से बेहतर है नमाज कायम करो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नमाज़ों में एक नमाज ऐसी है कि जिससे वो छूट जाए गोया उसका घर बार सब बर्बाद होकर रह गया और वो नमाज़ असर की नमाज है इसके अलावा आप वसल्लम ने फ़रमाया नमाज़ से गुना गिरते हैं आप का इरशाद है जब बंदा नमाज़ के लिए खड़ा होता है तो उसके सारे गुनाह लाकर उसके सर और कंधों पर रख दिए जाते हैं जब भी वो रकू और सजूद करता है तो वो गुनाह उससे गिर जाते हैं इसके अलावा आप अलैहि वसल्लम ने नमाज़ को दीन का सतून करार दिया है वसल्लम का इरशाद है तमाम अमूर का असल इस्लाम है और इसका सतूँ नमाज है और इसको हान की बुलंदी जिहाद है रसूल सल्ला वसम ने फरमाया हमारे और काफरों के दरमियान फ़र्क नमाज है जिसने नमाज छोड़ दी उसने गोया को फर्क किया मुसलमान और कुफर शिर्क के दरमियान फ़र्क नमाज है